माशाल्लाह से दोस्तों जंगली डफ ने ऑलमोस्ट नेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। अब बहुत जल्द इनमें अंडे भी आ जाएंगे और हमें क्यूट से बेबी भी देखने को मिलेंगे, तो उसकी वीडियो भी मैं आपसे जरूर शेयर करूंगा। तो अब चलते हैं सीधा ऊपर। दोस्तों ये जो जगह आप देख रहे हैं, मैंने आपको बताया था कि सेटअप के आगे मैंने छांव बनानी है, जो कि हमारे पेट के लिए बहुत ही जरूरी है। तो उसका काम मैंने डिले कर दिया है दोस्तों। उसकी वजह ये है कि हमने घर में सोलर प्लेटें लगानी है, तो प्लेटों का काम कंप्लीट करके हम अपने पेट की रूटीन वाइज वीडियो बनाना स्टार्ट कर देंगे और न्यू पेट भी लाजमी लेके आएंगे। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को कर दे सब्सक्राइब, और हाँ वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक भी लाजमी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।